तो हेलो भाई आज मैं आपको बताऊंगा 4 ऐसे यूट्यूबर जिनकी आवाज बहुत ही ज्यादा ओपी है। भाई पहले यूट्यूबर है भाई अपने डेकोर गेमिंग। भाई इनकी आवाज बहुत बैज 99 जैसी लगती है और आज इनके 4 मिलियन सब्सक्राइबर है। दूसरे नंबर पे आते हैं भाई फैक्ट फायर। भाई इनके भी आज भाई 5 मिलियन सब्सक्राइबर और इनकी आवाज़ भी बहुत अच्छी लगती है। तीसरे नंबर पे आते हैं भाई हैक्सन प्रो गेमिंग। भाई इनकी आवाज़ तो भाई बहुत ही अच्छी लगती है भाई, बिल्कुल भाई क्यूट। चौथे सबसे अच्छी आवाज़ वाले यूट्यूबर का नाम जानने से पहले इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। भाई बहुत मेहनत लगती है। भाई मैं बात कर रहा था भाई नितिन फ्री फायर की। भाई आज इनके सब्सक्राइबर पूरे 7